चलो हो गया, हटो। इवा उठो बेटा, बस बस धुल गए कपड़े, उठो। छी अटक गई। एक गिर जागी। निकाल दी पहन लो। लाइट लागत बेटी। ये वो हैप्पी बर्थडे कर सब खुला आ जल्दी। हैप्पी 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 बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। 120 रुपए एक तू ले आजा इवा लो काटो। आजा ए यो इधर ए मेरी चाइनीज बिल लो। हैप्पी बर्थडे कर मस्त एक स्टॉप है ले वही दे रखा है ना बस। कहां बा हैप्पी बर्थडे करवा दो शुरू कर। यो तो आओ जा इवा हैप्पी बर्थडे टू यू। आई इवा आजा। चला हैप्पी बर्थडे टू यू। हाथ पकड़ लगा, मामा के साथ हाथ लगा। ओ भगवान, अरे छोड़ दे। हुआ करेगी लो चक्कू दे। आओ चाकू दे। हाँ। नहीं अच्छा एक बार नु गए मुझे दे दे लो हैप्पी दे दो भाई दे दो ले मुझे डर रहा मकाई सब तू बना जा और तो कुछ नहीं। इसको सब आवो। नहीं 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 उल्टा ठीक है। लो दे दो सर उसकी चम्मच तो नहीं चम्मच दे दो, तुम इसे चम्मच दो ना। ले चम्मच लो लेके खा ले। लो लो इवा ले दो दो इसमें से नहीं खाना बेटा। यम यम चक्कू दे दो उसको। लो देखो खा लो पापा। दो जी तो कर रहा सारा। अब मैं क्या करूं बताओ। ये तो नहीं यार टटरू। जरा सा लगा हुआ। लो एक बार दो वन तो थारे पे गोल चक्कू नहीं है क्या? एक भी गोल चक्कू नहीं ऐसा ऐसा कोई चक्कू कौन सा? जो पहनना ना हो। अभी सही है काटना वो यू जम रहा फ्रीजर मत उस पे। क्या कलर? मैं क्रश बोल रहा। अरे मैंने भी तो ऐसे ही बनाया था, बस ये पूल नहीं था। नहीं मुझे क्वेरी थी आपने बर्थडे में। देखो तो पीछे के मत देखो इसकी मां का। इसे पहन कर ढेर बढ़िया लग रही तुम। ऐसी खुदर ऐसे ही यो तो पोड़ बॉडी तो दिया फाड़ रखी। ऐसी खुद और वो सामा। मुझे पता कैसे लगे दिखाओ मांगने। ये इवा ये क्या खा लिया, क्या खा लिया? ओए होए ओए होए। बटर किया। क्या लिख रहा है ये? ये देखिए कौन है? ये देख इधर कौन है? इधर आ, ये देख कौन है? ई दांत दिखाओ। ई दिखाई कैसे चल रहा है इतना मस्त।
भारतीय घरों में की गई रिसर्च के अनुसार फर्श पर ई कोलाई जैसी लाखों जर्म्स हो सकते खिला दिया। आओ चलो, चोट लग जाएगी। आ जाओ बेटा। आ जाओ। बोला जाए तो क्या कहना है, यही कहेंगे। अभी कहीं नहीं जाना। अब तो ये क्या क्या खा रही है? क्या क्या खा रही है लड्डू? इधर भी सब खाली पड़े, उधर भी खाली पड़े, बीच बीच में है भरे हुए। ओरम सम सम, ओरम सम सम। ज्यादा दूर नहीं जाते, कोई पकड़ के ले जाएगा अपने साथ, फिर मम्मा नहीं आएगी साथ में। आ जाओ इधर, ईवा आ जाओ बेटा, आओ। इवू, ए इवू, इवू। बंदर मंची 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 चोताची मंची। आराम से खा लो, अटक जाएगा। बाय कर दो, बोलो बाय बाय, बाय बाय, बाय नानी, बाय बोलो नानी, बाय। चोट लग जाएगी। ये दोनों की एक-एक होगी पहले, ठीक है? बेटा मेरी लड्डू, मेरा लड्डू पेड़ा।